ପିଲାମାନେ ପୁଣି ଗୋଟିଏ ନୂଆ ଚାପ୍ଟର ସହିତ ମୁଁ ତୁମମାନଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ଉପସ୍ଥିତ ହୋଇଛି। ଆଜି ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା ଏକ୍ସରସାଇଜ୍ 14C 9C ତୁମର 12th କ୍ଲାସ୍ର 9C ଏକ୍ସରସାଇଜ୍। ଏଥିରେ ତୁମର ଟ୍ରିଗୋନୋମେଟ୍ରିକ୍ ଫଙ୍କସନ୍ ଗୁଡ଼ିକର ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ୍ ଉପରେ ଆଲୋଚନା କରାଯାଇଛି। ଏହି ଚାପ୍ଟରଟାକୁ କରିବାକୁ ହେଲେ ତୁମେ ଟ୍ରିଗୋନୋମେଟ୍ରି ଟିକେ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ହେବା ଦରକାର। ପୁରୁଣା ଟ୍ରିଗୋନୋମେଟ୍ରି ଫର୍ମୁଲା ଗୁଡ଼ା ଭଲ ଭାବରେ ମନେ ପକାଇବା ଆଉ ତା'ର ବ୍ୟବହାର କରିବା ଜାଣିବା ଦରକାର, ତେବେ ସହଜରେ ଏଇ ଚାପ୍ଟର ଅଙ୍କ ଗୁଡ଼ିକ କରିଦେଇପାରିବ। ନମ୍ବର ୱାନ୍ ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ଆଲୋଚନା କରିବି, ନମ୍ବର ୱାନ୍ରେ କେତେ ଗୁଡ଼ିଏ ଆଇଡ଼େଣ୍ଟିଟି ବ୍ୟବହାର କରାଯିବ, କେତେ ଗୁଡ଼ିଏ ସୂତ୍ରର ବ୍ୟବହାର କରାଯିବ, ଯାହା ପ୍ରାୟତଃ ତୁମେ ହାଇସ୍କୁଲରେ ପଢ଼ିଛ ଏବଂ ପୁଣି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଇୟର୍ରେ ମଧ୍ୟ ତ୍ରିକୋଣମିତିରେ ପଢ଼ିଛ। ଦେଖ, ତୁମେ ପଢ଼ିଥିବ ଫର୍ମୁଲା 2 sin A × cos B = sin A + B + sin A - B। ଏଠି ଆମେ ଯେଉଁ ଏ ବି ନେବା, ସାଧାରଣତଃ ଏଟାକୁ ବଡ଼ ନେବା ଓ ବିଟାକୁ ଛୋଟ, ହେଲା। ତୁମେ କହିବ ସାର୍ 2 sin A cos B ଯା, 2 cos A sin B ତ ସେଇଆ ସେଇଆ ନୁହେଁ, ଯେଉଁଟା ବଡ଼ ସେଟାକୁ ତୁମେ ପ୍ରଥମେ ରଖିବ, ଯେଉଁଟା ଛୋଟ ଦ୍ୱିତୀୟରେ ରଖିବ, ହେଲା। ଯଦି କସ୍ ପଦଟା ବଡ଼ ସେଟାକୁ ଆଗେ ରଖିବ, ସାଇନ୍ ପଦଟା ଦ୍ୱିତୀୟରେ ରଖିବ, ଓକେ। ତେବେ 2 sin A cos B ର ଫର୍ମୁଲା ହେଉଛି sin A + B + sin A - B, ଏବଂ ଯଦି cos A sin B ଥିବ, 2 cos A sin B, ତାହେଲେ sin A + B ରୁ sin A - B ଫେଡ଼ିବ। ଯଦି ଡବଲ କସ୍ ଥିବ, ଇଏ ହେଲା ଭାରତୀୟ ନିୟମ, ଗୋଟେ ସାଇନ୍ ଗୋଟେ କସ୍ ହେଲେ ସାଇନ୍, ଗୋଟେ କସ୍ ଗୋଟେ ସାଇନ୍ ହେଲେ ସାଇନ୍, ଇଏ ପୁରା ପାକିସ୍ତାନ ନିୟମ। ଡବଲ କସ୍ ଯଦି ଥିବ ତାହେଲେ କସ୍ରୁ କସ୍ ଯୋଗ ହେବ, ସେଭଳିଆ ଡବଲ ସାଇନ୍ ଥିଲେ କସ୍ରୁ କସ୍ ବିୟୋଗ ହେବ। ଏ ଶେଷ ଫର୍ମୁଲାଟା ଟିକେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ, ଡବଲ ସାଇନ୍ ଥିଲେ cos A - B ଆଗ ହେବ, ଫେଡ଼ାଣ cos A + B ହେବ। ଏଇ କଥାକୁ ଟିକେ ତୁମେ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେଇକି ଦେଖିବ। ତାପରେ ଆମେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଗୁଡ଼ିକୁ ଆସ୍ତେ ଆସ୍ତେ ଯିବା ଓ ସମାଧାନ କରିବା। ଦେଖ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ଟା sin 4x × cos 3x dx ଅଛି। ଦେଖ, ଏଠି ସାଇନ୍ ବଡ଼ ଅଛି, ତେଣୁ ପୁରା ପ୍ରଥମ ଫର୍ମୁଲା ପଡ଼ିବ। ପ୍ରଥମ ଫର୍ମୁଲା ଅନୁସାରେ ତ 2 ନାହିଁ, ଆଗେ ହାଫ୍ ଗୁଣିଦେଲେ ଭିତରଟା ହୋଇଗଲା 2 sin 4x × cos 3x, ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ୍ dx ହୋଇଗଲା, ଓକେ। ତାହେଲେ ତୁମର ପ୍ରଥମ ସୂତ୍ର ରୂପକୁ ପଳାଇ ଆସିଲା 2 sin A cos B, ତାହେଲେ ତା ହାଫ୍ ତ ବାହାରେ ଅଛି, ତା ଭିତରଟା ହୋଇଯିବ sin 4 3 ମିଶିଯିବ, ମିଶିଗଲେ କେତେ ହେଲା 7x ଯୁକ୍ତ sin 4x × 3x ଫେଡ଼ା ହୋଇଗଲେ ହୋଇଯିବ x × dx, ବୁଝିପାରିଲ। sin A + B ଥରେ, ଏ ଦୁଇଟାର ଯୋଗଫଳ ଥରେ 7x + sin A - B ଥରେ, ଏ ଦୁଇଟାର ବିୟୋଗଫଳ ଥରେ x। ପ୍ରଥମ ଆଇଡ଼େଣ୍ଟିଟି ପଡ଼ିଲା, ସୂତ୍ରଟି ପଡ଼ିଲା, ହୋଇଗଲା। ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରତିପଦକୁ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେଟ୍ କରିବାରେ କିଛି କଷ୍ଟ ନାହିଁ। ପ୍ରଥମେ sin 7x ର ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ୍ କେତେ କହିଲ ବିଲେ? ସାଇନ୍ର ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ୍ ହେଉଛି -cos 7x / 7, ହେଲା। ଖାଲି ଏକ୍ସ ଥିଲେ ଏକ୍ସ ଲେଖିଥାନ୍ତୁ, ଯଦି କିଛି ଗୁଣା ହୋଇଥିବ ବାଇ ସେଇଟା ହରିବ। ପୁଣି ଦ୍ୱିତୀୟ ପଦଟି ମାଇନସ୍, ସେଥିରେ ବି ହାଫ୍ ରହିବ sin x - sin x + -sin x ଯୁକ୍ତ ସି। ଆଶା କରୁଛି ଏଇ ପଦଟାକୁ ତୁମେ ସରଳ କରିକି ଲେଖିଦେଇପାରିବ, କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ। କ'ଣ ହେବ? -cos 7x / 14 ପୁଣି -sin x / 2 ଯୁକ୍ତ ସି, ଓକେ। ଏ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ଟା, ଦ୍ୱିତୀୟ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ଟା ସେମିତି ଅଛି। ତୁମେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ପାଇବା ମାତ୍ରେ ½ ଗୁଣିଦେବ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ। ତାପରେ ଦେଖ, 2 cos cos, ଡବଲ କସ୍ କସ୍ ହେଲେ ଏଇ ସୂତ୍ର ହୋଇଗଲା cos A + B ମିଶାଣ cos A - B, ତାହେଲେ ହାଫ୍ ବାହାରେ ରଖିଲ cos A + B, 5 × 2 ମିଶିଗଲେ କେତେ? ସେଇ 7x ମିଶାଣ cos 5 × 2 ଗଲେ କେତେ? 3x cos A + B cos A - B dx ହୋଇଗଲା। ବର୍ତ୍ତମାନ କସ୍ର ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ୍ ଓନ୍ଲି ସାଇନ୍, ଭେରି ସିମ୍ପଲ। ହାଫ୍ ରହିଲା, cos 7x ର ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ୍ ତୁମର ହେଲା sin 7x / 7 ମିଶାଣ, ପୁଣି ହାଫ୍ ରହିଲା କାରଣ ହାଫ୍ ସବୁଥିରେ ଗୁଣା ହେଇଛି, ଏଇଟା ହେଲା sin 3x / 3 ଯୁକ୍ତ ଅଛି। ଆକୁ ସରଳ କରିବାରେ କିଛି କଷ୍ଟ ହେବନି ତୁମକୁ, ବହୁତ ସହଜ। ଏଠି ଯଦି ଏଇଭଳି ଗୋଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଦେଇଥାଏ, ପ୍ରଥମେ ମୁଁ କହିଛି ବଡ଼ଟାକୁ ମୂଳରେ ବୋଲି ଭାବିବ, ତେଣୁ ତୁମେ ଏଇଟାକୁ ମୂଳକୁ, ବଡ଼ଟାକୁ ମୂଳକୁ ନିଅ। 2½ ତ ସବୁଥିରେ କରିବା, cos 4x × sin x, ତାହେଲେ ଏଇଟା ଦ୍ୱିତୀୟ ସୂତ୍ର ପଡ଼ିବ। କସ୍ ବଡ଼, ସାଇନ୍ ଛୋଟ, ତାହେଲେ cos A + B ରୁ cos A - B ଫେଡ଼ା ଯିବ। ତାହେଲେ ସୂତ୍ର କ'ଣ ହେବ? ହାଫ୍ ଅଛି cos A + B, A + B ହେଲା 4x x, ମିଶିଗଲେ କେତେ ପିଲେ? cos 5x ହୋଇଗଲା। ତାପରେ ଫେଡ଼ା ଯିବ, କାହିଁକି ପ୍ରଥମେ କସ୍ ଥିଲେ ଫେଡ଼ା ଯିବ, ପ୍ରଥମେ ସାଇନ୍ ଥିଲେ
मिशाण होता कौन मझी चिन्हटा मिशाण होता प्रथम जदि कस थ मझी चिन्हटा माइनस हम तापर पुणी कस ये दुटार भी भले चार एक्स रू एक्स गले थ्री एक्स ओके बर्तमान हाफ सब थे गुणी देकेट करदे भी किसी असुविधा ना ओके हाफटा सब थे गुणा हो गला बर्तमान हाफ तो रहा कस फाइव एक्स रिग्रेसन के सैन फाइव एक्स वाई वाई माइनस हाफ तो अच्छी यहाँ होगा सैन थ्री एक्स वाई थ्री युक्त सी एटा होची बहुत सिंपल कथा परवर्ती स्टेप रे हमें कौन करवा हाफ ये डबल साइन अच्छी डबल साइन थी देखो शेष सूत्र पड़ब कौन सब डबल साइन थी शेष सूत्र पड़ब ना प्रथम मु हाफ लिखिदेली टू साइन सिक्स एक्स इंटू साइन थ्री एक्स ओके तार सूत्र हूँ हाफ तो रहा यहाँ डबल कस हम देख कस ए माइनस भी आगे हम छ एक्स रु तीन एक्स गले तीन एक्स माइनस कस ए दुटार जोगफल छ एक्स तीन एक्स हो न एक्स हम ये हाफ्टा उभय गुणी दौर और इंटीग्रेशन चिन्ह लगे दौला डीएक्स छाड़ी डीएक्स सब थे लगे ओके व्हाट विल बी द आंसर कस थ्री एक्स इंटीग्रेशन कौन कह पे साइन थ्री एक्स बाई थ्री एवं अनुरूप भाव यहीटा हम साइन नाइन एक्स बाय नाइन एवं प्रोब्लेमटा जदि सरीगला गोटे सी लगेदब यही भाव में अति सहजरे आम कि प्रश्नर समाधान करें देख तुम पंचम बिट कौन कौन पंचम बिट्रे अच्छी कस फाइव एक्स इंटु कस फोर एक्स इंटु कस टू एक्स जदि तुम ये गोटे टू गुणी दब ये गोटे हाफ गुणी दब हाफ रहा यही पार्टा देख यो पार्टा तुम यहाँ गोटे फर्मूला हो गला कौन फर्मूला है टू कस ए कस बी फर्मूला कस ए प्लस बी थे प्लस कस ए माइनस बी थे तालोले मुझे पार्ट को लिखिद कस पाँच चार न एक्स हम थे प्लस कस एक्स थे कस ए प्लस बी थे कस ए माइनस बी थे बाहर साइन टू एक्स अच्छी होल इंटीग्रेशन डी एक्स है ओके बर्तमान साइन टू एक्स को आधे गुणी देले कौन हम ना हाफ रहा यहाँ हो गला कौन डबल देख हो गला देख कस नाइन एक्स इंटू साइन टू एक्स गोटे है परवर्ती पदटा सेमती हाफ अच्छी द्वितीय पदटा हम ताक ओल्टे लिखुची कहीं सैनटा बड़ ये कस एक्स ओके जदि ये इंटेसन चिन्ह तो देवी पुणी आउ गोटे गोटे हाफ गुणी देखिए टू करदे कौन पाई आ गोटे हाफ गुणी देखिए टू करदे कारण टू हो सूत्र हो तेणु मुझस्ट करमती टू करुच्छी टू करदे द्वारा यहाँ हो गला देख वन बै फोर आ भरटा कौन हो गला ये गला प्लस वन बै फोर ता भरटा कौन हो गला डीएक्स वन बै फोर है देख ये कस साइन थी सूत्र हम साइन ए प्लस बी न दुई एगार एक्स माइनस साइन न दुई गले सात एक्स एटी साइन कस अच्छी ये भी साइन हम प्लस हम ये हम साइन तीन एक्स प्लस साइन एक्स मिसीगला दुई एक्स एक्स थे दुई एक्स एक्स पेड़ा हो गला थे वेरी सिंपल हो गला नाउ यू कैन इंटीग्रेट ईच टर्म यहाँ होगा वन बै फोर इंटु साइन एगार एक्स माइनस कस एगार एक्स माइनस कस एगार एक्स बै एगार माइनस वन बै फोर इंटु माइनस कस सात एक्स बै सात सिंप्लीफाई तुम्हें करपर आराम से वन बै फोर माइनस कस थ्री एक्स बै थ्री प्लस वन बै फोर माइनस कस एक्स एंड सी दिस इज द आंसर ओके द नेक्स्ट प्रॉब्लम इज क्वाइट इजी इफ यू हाफ मल्टीप्लाई हाफ एंड टू एडजस्टमेंट करदे साइन आगे कस पर कि सूत्र है यहाँ हाफ ए फ्राक्शन दुटा को मिसाओ थ्री बै फोर रे यहाँ एक्स बै टू मैंने टू एक्स बै फोर फाइव एक्स बै फोर हो मिसीगले यहाँ मिसीगले जो साइन फाइव एक्स बै फोर प्लस ये दुटा फेड़ देते थ्री एक्स माइनस टू एक्स एक्स बै फोर साइन एक्स बै फोर हो गला इंटीग्रेशन ईच टर्म शुड बी इंटीग्रेटेड विथ रेस्पेक्ट टू डीएक्स ओके नाउ वन बै टू इज देयर
साइन फाइव एक्स बाई फोर रेडियस नौ माइनस कॉस फाइव एक्स बाई फोर होल डिवाइडेड बाय पाई बाई फोर। ओके द नेक्स्ट इज हाफ विथ माइनस कॉस एक्स बाई फोर होल डिवाइडेड बाय वन बाई फोर। बस सी ना फाइव बाई फोर टाक बाहर नब वन बाई फोर टाक बाहर नब ताक तुम्हें अति सहजरे करपर कौन कर चारिटा बाहर गले कटिज दुई बै पाँच माइनस दुई बै पाँच कस फाइव एक्स बै फोर परवर्त प्लबा भी माइनस मूल को जीव दुई कस एक्स बै फोर एति आस प्लस सी। ओके ठीक ता परवर्त प्रोब्लमटा सेमती अच्छी तुम्हें आरंभ रु द्वितीय स्टेप हाफ इंटु टू करदेव कस कस अच्छी डबल कस अच्छी तेणु हाफ रहा यहाँ एक दुटार जो कफल के कस फाइव एक्स बै टू कस फाइव एक्स बै टू प्लस कस थ्री एक्स बै टू। ओके वेरी सिंपल टी एक्स तापर तुम्हें मैंने यार इंटिग्रेशन करस एक्स रिग्रेसन कौन सैन एक्स ओनली सैन एक्स माइनस कस कस एक्स सैन एक्स ओनली हाफ ये सैन फाइव एक्स बै टू बाई फाइव बै टू प्लस हाफ रहा इंटु सैन थ्री एक्स बै टू ओल डिवाइडेड बै थ्री बै टू या पूर्व प्रोब्लेम जमी सल्व कली सेमती कर प्लस सी एटा तेणु गोटे अति सहजरे होगा द एट बिट विच इज द लास्ट बिट अफ दिस नंबर दिस कैन बी कनसीडर्ड टू सैन आर दे आर। ओके ताल टू आउ हाफ आगे कल ये दुईटा सैन पद को एकाठी कर जहाँ को एकाठी कले भी चलो दुईटा सैन पद को एकाठी कले तुम्हें कौन पाइल फास्ट हाफ तो अच्छी आ भरटा तुम्हें कौन पाइल बाहर कस एक्स वाई फोर अच्छी युटा को ये करदे कौन हम टू सैन एक्स वाई टू सैन एक्स वाई थ्री तेल मिसीगले कौन डबल सैन अच्छी मिसीगले कौन हम सैन फाइव एक्स बै सिक्स ये दुटा मिसीगले डबल सैन अच्छी कस हम कस एक्स बै सिक्स माइनस कस फाइव एक्स बै सिक्स कस ए माइनस भी आगे है कस ए प्लस भी पछे है शेष सूत्रटा से सूत्रटा देख से सूत्र अनुसार है। ओके नाउ इफ कॉस इज मल्टीप्लाइड देन यू कैन से वन बाय फोर कर दूँ कॉसटा को सब थे गुणी दूसरी कॉसटा को गुणी दे तुम लिखिपर टू कॉस एक्स बाय फोर इंटु कॉस एक्स बाय सिक्स एमती है गोटे पद माइनस वन बाय फोर इंटीग्रेशन ऑफ कॉस फाइव एक्स बाय सिक्स डॉट कॉस एक्स बाय फोर इंटु डी एक्स। देख ये टू भी होती वन बै फोर कराइज मैं टू ये पार्टा दुईट फेड़ाण हम ये पार्टा दुईट फेड़ाण हम होगा तुम्हें सहजरे इंटीग्रेट करदे पार विच इज इक्वल टू वन बै फोर यहाँ देख डबल कस अच्छी डबल कस थी कौन हम तुम कस ए प्लस बी प्लस कस ए माइनस बी ए दुटार जोगफल के छार लसा गला बार चारि तीन बार छुने बार बार तीन दुई पाँच एक्स बै बार हला हाफ कस फाइव एक्स बै ट्वेल्व देख पिले एगुड़ा तुम्हें भग्नांश मिशाण मन मन करवाक पड़ो ना रफ कर ना बड़ असुविधा हे पुणी ए दुटार वियोग फल के हम प्लस कस ए दुटार सब्सट्राक्शन हो एक्स बै बार। ओके सिंपली दिस पार्ट इज टू बी इंटीग्रेटेड एंड द नेक्स्ट पार्ट माइनस वन बै फोर अच्छी। ओके कस फाइव एक्स बै सिक्स एक्स बै फोर एटा मिसीगले के लसग गला बार बार दस एक्स प्लस तीन एक्स तेर एक्स बै बार कस तेर एक्स बै बार प्लस शेष पदटा हम दस एक्स तीन एक्स गले सात एक्स बै बार
इच टर्म सुड भी इंटीग्रेटेड एटा मध्ये 1 बाय 4 गुणित हेले एटा भी इंटीग्रेट हे जइबो नाउ इच टर्म सुड भी इंटीग्रेटेड विथ रिस्पेक्ट टू dx नाउ यू कैन गिव गेट योर आंसर वेरी इजीली 1 बाय 4 cos 5x बाय 12 रो इंटीग्रेशन होची sin 5x बाय 12 बाय एटा के 12 बाय 5 इनटू sin 5x बाय 12 5x बाय 12 ओके द नेक्स्ट वन इज 1 बाय 4 इनटू x बाय 12 अछि एटी 12 बाय 1 आगे लिख देला उल्टे देला इनटू cos थिला sin हेला sin x बाय 12 नेक्स्ट 1 बाय 4 मल्टीप्लिकेशन 12 बाय 13 इनटू sin 13x बाय 12 देन माइनस 1 बाय 4 इनटू 12 बाय 7 इनटू sin 7x बाय 12 प्लस c ओके सो दिस इज द वेरी सिंपल प्रोसेस व्हिच यू कैन फॉलो टू सॉल्व